ये अनालखो नो नो नो। देखो एजी अनालखो का मतलब होता है आपका क्या नाम है। अब इसने बताया नो नो नो। अब ये हमारी खाते दूसरे ग्रुप से आया, मतलब इनका एक तो ग्रुप यहाँ पे है और दूसरा ग्रुप वहाँ दूसरी जगह पर है। तो भाई ये वहाँ से आया, इसका पसीना देखो। तो भाई इसको लग रही है प्यास। और ये भाई यहाँ पर पानी तो मिल जाता है, इस समय बारिश का सीजन है, लेकिन भाई अभी मैं पानी पिलाने वाला हूँ इसको फिल्टर वाला। पहली बार ये फिल्टर वाला पानी पिएगा। और भाई देखिए इस तरीके का इनका जो ना ये बर्तन होता है। और देखिए मैं इसको लगातार देखिए पानी पिला रहा हूँ। देखिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दो और फॉलो कर लो मुझे यहाँ पर। पूरा वीडियो देखना है तो यूट्यूब पर सर्च करो अर्बन ब्लॉगर भाई।